तो मुँह से डर लगेगा। चलता जा। सही जंगल बनाया है ना, तो चीज आ गई राई में कोई चीज जानवर निकल के आया ना जंगल। चलता जा, तो जिधर से रास्ता है सीधा जा, सीधा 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 सीधा। ये ड्रीम गार्डन है कि जंगल है? इधर उधर देख, सही सही जंगल बना हुआ है ना। मैं भाग जाऊं? इधर से भी रास्ता इधर बंद है। ये जॉगिंग ट्रैक नहीं जिस तरह था वो नहीं बना हुआ है ना। इधर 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 से चलता है, इधर से रास्ता। ये गिरा पड़ा दरख्त है ना। क्या हुआ है? इधर से रास्ता है कि निकलने वाला है? हाँ, यहीं से रास्ता निकल रहा है। हाँ जी, हम कौन सी जगह से आए हैं? इधर इधर भी वही है। हाँ, लगा चक्कर दो लगा के। क्या हुआ है? पत्ते गिर रहे हैं कि बारिश है? और बारिश हो रही है। नहीं होता, बारिश हो रही है, बारिश शुरू हो गई। मुझे पहले लगा पत्ते गिर रहे हैं, उनकी आवाज़ है। ये है ड्रीम गार्डन का जंगल है। कौन सा जंगल है भाई? इधर रास्ता बंद है, आगे रास्ता बंद है, ये रास्ता बंद है। चला बाहर चले, यहाँ चलते हैं ना, बारिश शुरू हो गई है। हाँ, इधर रास्ता बंद है, बंद है। इधर से चल, रास्ता भूल जाना। अच्छी जगह बनी है ना, इधर से चलते हैं ना। पता ही रहा, पता है इधर आ गई ना कोई चीज मूसा। डरने वाली इसमें कौन सी बात है? सही जंगल नहीं बना हुआ, जंगल। बारिश भाई, इधर टैंकी के नीचे रुक जाएंगे। सही जंगल, ड्रीम गार्डन का जंगल बना हुआ। जब मतलब रात को आए ना, छुप जाए फिर।